आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत मज़े में होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे। तो आज का मेरा जो वीडियो है, मैंने सोचा कि क्यों ना आज आपके साथ बच्चों का फेस रिवील किया जाए। तो बच्चे सब स्लाइम के साथ लगे हुए हैं दूसरे रूम में, उनको नहीं पता। तो हम अचानक ही जाते हैं और बच्चों को पकड़ते हैं, देखते हैं बच्चे क्या कर रहे हैं। इतनी खामोशी क्योंकि कभी घर में हुई नहीं, तो मुझे भी थोड़ी हैरत हो रही थी। तो चलें, लेट्स सी, हम सब मिल के देखते हैं कि बच्चे क्या कर रहे हैं। खामोशी से चलते हैं, उन्हें नहीं बताऊंगी, एकदम से उन्हें बताऊंगी। हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? नहीं, वीडियो है। ये कौन है? वीडियो बना रही हूँ। 2 बेबीज यहाँ बैठे हैं। वीडियो बना रही हूँ। फातिमा कैसी हो? ठीक हो? क्या कर रही हो? ये देखो, हम हनुमान के साथ खेल रहे हैं, बहुत मजा आ रहा है। वीडियो बना रही है। नहीं तो मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि ये कोई वीडियो कॉल है या कोई वीडियो है। बता दूं, बता। मैं आपकी वीडियो बना रही हूँ। नहीं, मैंने अपना चेहरा नहीं दिखाना। अब तो सबने देख लिया। मैंने अपने आज ब्लॉगर्स को कहा है, तमाम फ्रेंड्स को, तमाम सब्सक्राइबर्स से कहा है कि आज हम बच्चों का फेस रिवील करेंगे। तो ये सब स्लाइम के साथ लगे हुए हैं, ये देखें आप, सब अपनी अपनी मस्ती में मगन है। मैंने अभी फेस रिवील नहीं करवाना था, मैं जबरदस्ती करवा दी। मैंने सोचा था किसी वन के स्पेशल या 2 स्पेशल पर स्पेशल पे करूंगा फेस रिवील। अब बच्चों आओ हमारा घर पढ़ना, जल्दी कर लिए भाई। ओके, वाओ, ये देखें जी बेबी ने क्या बनाया। वाओ, ये तो फेस बनाया। मम्मा, आपके हाथ में कैमरा है और मुझे से एक आइडिया है। मम्मा, आपके हाथ में वन बाय वन सबकी टर्न आएगी। आपके हाथ में मोबाइल और मेरे दिमाग में आइडिया, क्यों ना स्लाइम चैलेंज करें? वाओ, नाइस आइडिया। मेरे पास स्लाइम भी है, ये देखिए साथ भी हमारे हाथ में स्लाइम है। चलें ठीक है, फातिमा, अनाया, एमन, मोइस, आज हम सब स्लाइम चैनल करेंगे, ठीक है? ठीक है। और जिस तो आपके पास हैं 20 सेकेंड और आप प्लीज 1 मिनट, प्लीज 1 मिनट। ओके, आप सबके पास 1 मिनट है। लेकिन प्राइस क्या होगा? प्राइस वो जिसका अच्छा बनेगा, देखेंगे उसको क्या देते हैं। लेट्स सी। मामा जो जीतेगा आप उसको बांट ओके दोगे। ओके, लेट्स स्टार्ट नाउ। रेडी, गेट, सेट, गो। आपका टाइम स्टार्ट हो गया बच्चों। टफ सिचुएशन है, देखते हैं कौन विन करता है। ये देखते हैं जी, सबसे पहले जाते हैं फातिमा ने। वाह, फातिमा क्या बनाया ये आपने? ये मैंने ऐसे किया, ऐसे करके क्या बनाया? ये क्या है, दिखाओ। लेट्स सी, ये क्या बनाया? स्माइली बनाई है। चलो इसका फेस बनाओ यहाँ रख के, स्माइली का। फातिमा, आप ट्यूशन गई थी आज? आपकी टीचर का क्या नाम है? क्या नाम है? टीचर। टीचर मारती हैं आपको? चलें जी, अब नाया की तरफ टर्न करते हैं। नाया क्या कर रही है? वाओ, लवली, नाया ने बहुत अच्छा मंकी का फेस बनाया। मैंने स्माइली बनाई है। अच्छा, स्माइली भी बनाई है। वाओ नाया। एमन क्या कर रही है? बोलो ये स्माइली का नाम था। ये स्माइली ये भी बन रही है जी। नाया, आपने क्यों खोल दिया? आज मामा आप है हॉट वाला राउंड। ये मामा भी राउंड 1 है ना? मेरे पास स्लाइम बहुत। नाया, आपने क्या बनाया था? मैं स्माइली बनाई थी, बना के दिखाओ। बना के दिखाओ। मैंने बताऊं कैसे बनाई थी? पहले मैं ऐसे निकल किया, फिर आप मैंने फिर इसकी प्यारी सी शेप बनाई। देखिए मामा, वाओ, फातिमा आपने क्या बनाया? मैंने भी बनाई। ऊपर मेरी तरफ देख के बताओ, क्या बनाया? नहीं, स्माइली बनाई है। आपकी स्माइली दिखाऊं मैं सबको? मैंने इसकी इतनी अच्छी आईब्रोज बनाई थी। वाओ, इसकी नोजी तो छोटी सी बनाई है।
वाओ भाई, नयन फातिमा ने भी बहुत अच्छी बनाई है। आप जाते हैं एमन की तरफ। एमन आपने तो कुछ भी नहीं किया अभी तक। वाओ अब देखिए मैंने सही मुंह बनाया गोल गोल सर्कल। वाओ जी, मोइज भी बना रहा है। मोइज ने तो हेयर बहुत अच्छे बनाए हैं। वाओ क्या नोजी बनाई है मोइज। ये स्कैड्रो मामा आई हैव डन। वेल डन वेल डन। अभी मामा टाइमर कितना बाकी है? वाओ लवली। मामा अब हॉट वाला राउंड आ गया ना। ओके गाइस, अगर गाइस फेस रिमूवल हो ही गया तो गाइस मेरी मामा ने मेरा फेस रिमूवल किया। तो एक बात आपको मैं बात बता दूं कि अगर हमने उनका फेस रिमूवल कर ही दिया तो आज का दिन ना वो ना मुझे फीलिंग से आ रही। तो आज का हम लाइक टारगेट रखते हैं मैं आज का थोड़ा हाईलाइट टारगेट रखते हैं 12 लाइक्स का। प्लीज आप सभी लोग कंप्लीट कर दीजिए, प्लीज कंप्लीट कर दीजिए, हमारे लिए प्लीज कंप्लीट कर दीजिए। चलें अब एमन की टर्न है। एमन क्या कहना चाह रही है? बस फिर वीडियो बंद, काफी लेंथी होगी जी। अगर आप लोग हमारे चैनल पे न्यू हैं तो जल्दी से चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें एंड द पास वाले बेल बटन को भी जरूर क्लिक कर देना। मैं क्या कहना चाहिए? मैं कह रही हूँ आप राउंड 2 करते हैं, उसमें हमने हॉट बनाना है। चलो चलते हैं स्टार्टिंग वीडियो। लेकिन गाइस राउंड 2 में जाने से पहले थैंक यू सो मच कि हम हमारी 44 सब्सक्राइबर्स की फैमिली कंप्लीट हो चुकी है। इसे आप लोग सपोर्ट और प्यार दिखाते रहिएगा और हम लोग 50 सब्सक्राइबर्स की बहुत ज्यादा नजदीक है। तो जल्दी से 50 सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट करने हमने 50 सब्सक्राइबर्स को कंप्लीट कर दिया। तो जल्दी से चलते हैं और विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स बिगिन राउंड 2। ओके मामा। चलें जी, अब फातिमा की बारी। फातिमा आपने क्या कहना है? मैंने क्या कहना? हाँ क्या कहना है? आप क्या कहना चाहोगी अपनी स्माइली के बारे में? कैसे बनाई है स्माइली? कैसे बनाया? कैसे? अच्छा छोटा सा बनाया। नो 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 नो। चलो जी बच्चों, मामा आप राउंड 2 करते हैं। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है तो हमें दीजिए इजाज़त। मेरा आज तक का वीडियो यहीं तक का था। इंशाल्लाह बहुत जल्द एक नई और बहुत अच्छी इंटरटेनमेंट या इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपके साथ दोबारा मुलाकात होगी। चलो जी बच्चा पार्टी। फातिमा आप भी बोलो ऐसे हैंड्स के साथ। ओके बच्चों, बेबी गुड बाय।